हे गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप टीयर डाउन को मोबाइल फ़ोन में कैसे खेल सकते हो, जो कि बिल्कुल बहुत आसान स्टेप है। इसका मोबाइल वर्जन इन द 100% है मेरे पास। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ऑन कीजिए ताकि आपको मेरी नोटिफिकेशन की वीडियो आया गाइस तो आप उससे जाके देख सकते हो। तो गाइस, टेक्नो गेमर ने इस गेम को खेला है, जो कि काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार गेम है। तो उसका मोबाइल वर्जन है मेरे पास। आपको इसे मोबाइल वर्जन आप इसका खेलेंगे तो आप भी बोलेंगे कि हाँ, रियली का गेम है। बस आपको मैप थोड़े बहुत अलग मिलेंगे, बाकी गेम पूरे सेम है। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। तो गाइस, पहले देख सकते हो गेम कुछ इस टाइप की स्टार्ट होती है और गेम को डाउनलोड कैसे करना है मैं बताता हूँ। तो आपको जो पसंद है वो कर लो। इधर देख सकते हो कितने सारे मैप है। तो देख सकते हो ये बिल्कुल वही गेम है। इसका मोबाइल वर्जन और इसका गेम प्ले भी मैं आपको दिखा देता हूँ। अगर इसको आप सोचा डाउनलोड कहाँ से करना है तो आप इसे चाहे प्ले स्टोर से एकदम इजी डाउनलोड कर सकते हैं। स्क्रीन पे मैंने नाम दिया। तो गाइस, इसका मोबाइल वर्जन देख सकते हो कुछ इस टाइप का। तो ये देखो काफ़ी हद तक ठीक है। जैसे कि देख सकते हो मैंने टीवी का स्क्रीन फोड़ा है और भी वगैरह वगैरह। देखो सब कुछ मैंने तबाह कर रहा है और देख सकते हो इधर गन भी दिया गया है। आप इसे काफ़ी अच्छा एंजॉय कर सकते हो। गाइस, ये मल्टीप्लेयर भी है, आप इसे अपने दोस्तों के साथ भी खेल सकते हो। तो गाइस, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना। बाकी आपको कौन सी वीडियो चाहिए किस टॉपिक पर कमेंट कीजिए।